दोस्तों, ये बच्चा नदी किनारे मछली पकड़ रहा था, तभी उसके कांटे में एक बड़ा कुछ फंस जाता है। वो बच्चा उसके बाप को बुलाता है, बाबा जल्दी आओ, कांटे में शिकार फंसा है। उसके बाप और वो दोनों मिलकर रस्सी को खींचता है, लेकिन दोनों खींच नहीं पाते। वो आदमी मदद के लिए चिल्लाता है, कोई हमारी मदद करो। तभी यह दोनों बदमाश लड़के उस आदमी की आवाज सुनकर उन दोनों के पास आता है और उन दोनों की मदद करते हुए उस कांटे को पानी के बाहर ले आता है और देखता है कि कांटे में एक बड़ा बक्सा फंसा है। फिर वो लोग बक्से को पानी से बाहर ले आता है और जमीन पर रख देता है और बक्से को खोलने लगता है अंदर क्या है देखने के लिए। लेकिन उसको देखने से पहले इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय बजरंगबली लिख देना। शाम तक आपको खुशखबरी मिल जाए। जब वो दोनों बक्से को खोलता है तो देखता है बक्से के अंदर बहुत सारा सोना।